क्या छीना? क्या? 50 रुपए। 50 रुपए कहाँ से छीना बे? मेरे पास तो 10 रुपए थे। मेरे को बहुत अच्छा लगता है ना, हैं? खा ले खा ले खा ले। नहीं नहीं, सारा खा गया, मेरे को नहीं दे रहा है। पिएगा, मैं भी पिएगा। गाइस लाइक सब्सक्राइब ठोक दो। जिसका कमेंट पे 0 लाइक होंगे उसको ये गिफ्ट। तू खुद खा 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 के मोटा हो जा, हराम की खाने की आदत डाल ले, दूसरे देंगे खा जाना तू। आओ ना भैया। दिन तक